ध्यान दीजिए, गाड़ी संख्या 12,910 हजरत निजामुद्दीन से चलकर कोटा वडोदरा के रास्ते बांद्रा टर्मिनस को जाने वाली बांद्रा गरीब प्लेटफॉर्म नंबर 7 पर खड़ी है। मे आई हैव योर अटेंशन प्लीज। ट्रेन नंबर 12910 बांद्रा गरीब from Hazrat Nizamuddin to Bandra terminus via Kota, Vadodara is standing at platform number 7. Passengers are requested to take their respective seats.